गाइस, अब गाइस बताओ एक बात। अब मुझे खांसी हुई है घर में और मम्मी मेरे साथ, ये देखो, चूरा फ्राई खा ली, कह रही कि एक साथ खा लिए दोनों, तो मेरे को भी खांसी हो गया। अब मैं क्या करूं? देखो, सॉल ओढ़ के तुरंत तैयार हो गई है। अब शीशे में अपना फेस देख रही है कि मैं कैसी लग रही हूँ। अब मेरे को बोल रही है कि चुप रह, मेरे को भी खांसी करवा दी। देखो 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 और देखो। क्या, पहले मुस्कान को हुआ, फिर तुमको हुआ, अब हमको हो गया। सास के खोखी, ननद के दम्मा, के करते घर के कम्मा। सुन लिया, ऐसे ही करती है। अब क्या ही बोलूं मैं। कहाँ जा रही हो मम्मी? जा रहे हैं कहाँ? नाचने। कहाँ नाचने? डांस करने। यूट्यूब फैमिली के सामने नाचो ना, व्यू जाएगा। सही में डांस करना शुरू कर दी। हे भगवान, गाइस देखा हमने डांस कैसा डांस करती है मेरी मम्मी। ठीक है, बाय गाइस।